आइए आपको हम रश्मि रथी कविता का प्रथम अंश सुनाने जा रहे हैं। यह कविता रामधारी सिंह दिनकर द्वारा रचना किया गया है। इस कविता में विशेषतः कर्ण की कलाओं का, कर्ण की बहादुरी का वर्णन किया गया है। कैसे रामधारी सिंह दिनकर कर्ण के बारे में क्या लिखते हैं। कहते हैं, जय हो जग में जहाँ जले भी, जय हो जग में जले जहाँ भी, नमन पुनीत अनल को, जिस घर में भी बसे हमारा, नमन तेज को बल को। किसी वृंत पर खुद खिले विपिन में, पर नमस्य है फूल, किसी वृंत पर खिले विपिन में, पर नमस्य है फूल। सुधि खोजते नहीं गुणों का, आदि शक्ति का मूल। ऊंच नीच का भेद न माने, ऊंच नीच का भेद न माने, वही श्रेष्ठ ज्ञानी है। ऊंच नीच का भेद न माने, वही श्रेष्ठ ज्ञानी है। दया धर्म जिसमें हो सबसे, वही पूज्य प्राणी है। क्षत्रिय वहीं भरी हो जिसमें निर्भयता की आग, क्षत्रिय वहीं भरी हो जिसमें निर्भयता की आग। सबसे श्रेष्ठ वही ब्राह्मण है, जिसमें हो तप त्याग। तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के, तेजस्वी सम्मान खोजते नहीं गोत्र बतला के, पाते हैं जग से प्रशस्ति अपना कर्तव्य दिखला के। हीन मूल की ओर देख जग गलत कहे या ठीक, हीन मूल की ओर देख जग गलत कहे या ठीक। वीर खींच कर ही उठते हैं इतिहासों में लिख, वीर खींच कर ही लिखते हैं इतिहासों में लिख। जिसके पिता सूर्य थे, रामधारी सिंह दिनकर जी कर्ण के बारे में बता रहे हैं। कर्ण कितना कष्ट सह के निकला हुआ था और कितना तेजस्वी निकला हुआ था। कर्ण जो भी था अपने आप से था, उसको कहीं से कुछ नहीं मिला। कैसे? जिसके पिता सूर्य थे, माता कुंती सती कुमारी, उसका पालना हुआ धार पर बहती हुई पिटारी। सूत वंश में पला चखा भी नहीं जननी का नीर, सूत वंश में पला चखा भी नहीं जननी का क्षीर। निकला कर्ण सभी युवकों में तब भी अद्भुत वीर। तन से समर सुर, मन से भावुक, स्वभाव से दानी, जाति गोत्र का नहीं शील का, पौरुष का अभिमानी। ज्ञान ध्यान शस्त्र अस्त्र शास्त्र का कर सम्यक अभ्यास, अपने गुण का किया कर्ण ने आप स्वयं सुविकास। अलग नगर के कोलाहल से, अलग पूरी पुरजन से, कठिन साधना में उद्योगी लगा हुआ तन मन से। निज समाधि में निरत, सदा निज कर्मठता में चूर। वन्न कुसुम सा खिला कर्ण जग की आँखों से दूर। नहीं फूलते कुसुम मात्र, ध्यान देने वाला लाइन है, जरा ध्यान दीजिएगा इस पर। नहीं फूलते कुसुम मात्र, राजाओं के उपवन में, अमित बार खिलते हैं वे पूर से दूर कुंज कानन में। समझे कौन रहस्य प्रकृति का बड़ा अनोखा हाल, गुदड़ी में रखती चुन चुन कर बड़े कीमती लाल। जय हो। जलद पटल में छिपा किंतु रवि कब तक रह सकता है, जलद पटल में छिपा किंतु रवि कब तक रह सकता है। युग की अवहेलना सुरमा कब तक सह सकता है। पाकर समय एक दिन आखिर उठी जवानी जाग, फूट पड़ी सबके समक्ष पौरुष की पहली आग। रंगभूमि में अर्जुन था जब समा बांध अनोखा बांधे, रंगभूमि में अर्जुन था जब समा अनोखा बांधे। बढ़ा भीतर भीड़ से सहसा कर्ण सरासन आगे। कहता हुआ तालियों से क्या रहा गर्भ में फूल, अर्जुन तेरा सुजस अभी क्षण में होता है धूल। तूने जो जो किया उसे मैं भी दिखला सकता हूँ, चाहे तो कुछ नई कलाएं भी सिखला सकता हूँ। आँख खोलकर देख कर्ण के हाथों का व्यापार,
फूलो सस्ता सुजस प्राप्त कर उस नर को धिक्कार। इस प्रकार कह लगा दिखाने कर्ण कलाएं रण की, सभा स्तब्ध रह गई आंखें टंग जन जन की। मंत्र मुग्ध सा मांग सतोदिक जन का पारावार, गूंज रही थी मात्र कर्ण की धन्वा की टंकार। फिरा कर्ण त्यों साधु साधु कह उठे सकल नर नारी, राजवंश के नेताओं पर पड़ी विपद अति भारी। द्रोण भीष्म अर्जुन सब फीके, द्रोण भीष्म अर्जुन सब फीके, सब हो रहे उदास। एक सुयोधन बढ़ा बोलते हुए वीर सब बास। द्वंद्व युद्ध के लिए पार्थ को फिर उसने ललकारा, अर्जुन को चुप ही रहने का गुरु ने किया इशारा। कृपाचार्य ने कहा सुनो हे वीर युवक अनजान, भारत वंश अतवंश पांडु की अर्जुन है संतान। क्षत्रिय है वह राजपुत्र है, यूं ही नहीं लड़ेगा, जिस तीस से हाथापाई में कैसे कूद पड़ेगा। अर्जुन से लड़ना हो तो मत रहो सभा में मौन, नाम धाम कुछ कहो बताओ कि तुम जाति हो कौन। जाति हायरी जाति, कर्ण का हृदय क्षोभ से डोला, कुपित सूर्य की ओर देख वह वीर क्रोध से बोला। जाति जाति रटते जिनकी पूजी केवल पाखंड, मैं क्या जानूं जाति, जाति है ये मेरे भुजदंड। ऊपर सिर पर कनक छत्र, भीतर काले के काले, शर्माते हैं नहीं जगत में जाति पूछने वाले। सूत पुत्र हूँ मैं, लेकिन थे पिता पार्थ के कौन। साहस हो तो कहो, ग्लानि से रह जाओ मत मौन। मस्तक ऊंचा किए जाति का नाम लिए चलते हो, पर अधर्ममय शोषण के बल से सुख में पलते हो। अधम जातियों से थर थर कांपते तुम्हारे प्राण, छल से मांग लिया करते हो अंगूठे का दान। पूछो मेरी जाति शक्ति हो मेरे भुजबल से, रवि समान दिमित ललाट से और कवच कुंडल से। पढ़ो उसे जो झलक रहा है मुझ में तेरे प्रकाश, मेरे रोम रोम में अंकित है मेरा इतिहास। अर्जुन बड़ा वीर क्षत्रिय है तो आगे वह आवे, क्षत्रियत्व का तेज जरा मुझको भी तो दिखलावे। अभी छीन इस राजपुत्र के कर से तीर कमान, अपनी महाजाति की दूंगा मैं उसको पहचान। कृपाचार्य ने कहा वृथा तुम क्रुद्ध हुए जाते हो, साधारण सी बात उसे भी समझा नहीं पाते हो। राजपुत्र से लड़े बिना होता हो अगर अकाज, अर्जित करना तुम्हें चाहिए पहले कोई राज। हत पर्व कर्ण हत पर्व हुआ तनिक, मन ही मन भरमाया, सह न सका अन्याय सुयोधन बढ़कर आगे आया। बोला बड़ा पाप है वरना, बड़ा पाप है करना इस प्रकार अपमान, उस नर का जो दीप रहा हो सचमुच सूर्य समान। मूल जानना बड़ा कठिन है नदियों का वीरों का, बड़ी सुंदर बात है। मूल जानना बड़ा कठिन है नदियों का वीरों का, धनुष छोड़कर और गोत्र क्या होता रणधीरों का। पाते हैं सम्मान तपोबल से भूतल पर सूर, जाति जाति की शोर मचाते केवल कायरपुर। किसने देखा नहीं कर्ण जब निकल पड़ा भीड़ से आया, अनायास आतंक से एक संपूर्ण सभा पर छाया। कर्ण भले ही सूत पुत्र हो अथवा स्वपच चमार, कर्ण भले ही सूत पुत्र हो अथवा स्वपच चमार, मलिन मगर इसके आगे है सारे राजकुमार। करना क्या अपमान ठीक है इस अनमोल रतन का, मानवता की इस विभूति का धरती के इस धन का। बिना राज्य यदि नहीं वीरता का इसको धिक्कार, तो मेरी यह खुली घोषणा सुने सकल संसार। दुर्योधन अपना एक राज्य का राजा बना देता है कर्ण को। अंग देश का मुकुट कर्ण के मस्तक पर धरता हूँ, एक राज का महावीर के हित अर्पित करता हूँ। रखा कर्ण के सिर पर उसने अपना मुकुट उतार, गूंजी रणभूमि में दुर्योधन की जय जयकार।